यह है ऑब्सिडियन ब्लेड। ये दुनिया का सबसे शार्पेस्ट ब्लेड माना जाता है। ये एक सिंगल सेल को भी दो हिस्सों में काट सकता है। अगर इससे आपकी बॉडी पर कट लग जाए तो शायद आपको कुछ महसूस भी नहीं होगा। ये ब्लेड किचन नाइफ से 500 गुना ज्यादा तेज होता है। ये लावा से बना होता है। जब लावा ठंडा हो जाता है तो उसे तराश कर दुनिया का सबसे तेज ऑब्जेक्ट बनाया जाता है। एक ऑब्सिडियन ब्लेड का एज किसी भी स्टील सर्जिकल स्कैल्पल की तुलना में 3 गुना तेज होता है। इसका एज सिर्फ 3 नैनोमीटर्स की होता है, जो इसे दुनिया के सबसे तेज ब्लेड बनाता है।